नमामि देवी नर्मदे। दोस्तों दर्शन कर सकते हैं माता रानी के। मानसून आ गया है और देख सकते हैं तिलवारा घाट जबलपुर से नज़ारा मां नर्मदा किनारे मानसून भी देख सकते हैं आप। धूप नहीं निकली है तब प्यारा नज़ारा, ठंडी ठंडी हवाएं, ऐसा लग रहा है कि एकदम बारिश होने वाली है। और जब भी हो जाए बारिश, माता रानी के दर्शन कीजिए, सारी मनोकामनाएं आपकी पूर्ण हो जाए। जय माई की। माता रानी के दर्शन मात्र से ही सारे पापों कष्टों का निवारण होता है। एक बार आइए और माता रानी के दर्शन कीजिए, सारे कष्टों का निवारण। जय हो माई की। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि डेली ऐसे ही आपको दर्शन कराता हूँ। जय हो माई।